अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको खुश और आबाद रखे। आज मैं आपके लिए लेके आई पास्ते की बहुत ही लजीज सी रेसिपी। हम बना रहे हैं चिकन तंदूरी पास्ता, जो कि बड़ा ही मज़ेदार बनता है। तो चलिए जनाब, आज हम अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं। आपको दिखाते भी हैं और बताते भी हैं ये मज़ेदार सा चिकन तंदूरी पास्ता जो है कैसे बनाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करती हूँ अल्लाह के पाक नाम से, जो बड़ा ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। तो जनाब यहाँ पे ले लिया हमने पैन में हमने 3 टेबलस्पून यानी कि 2 से 3 टेबलस्पून ऑयल डाल लिया। ऑयल हमारा हल्का सा गर्म हो चुका है। सबसे पहले हम यहाँ पे 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का फ्रेश कूटा हुआ पेस्ट लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, और इसको हम हल्का सा भून लेंगे। इसी के साथ हम इसमें शामिल कर देंगे 1 अदद प्याज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, प्याज और लहसुन को हमने अच्छी तरह हाफ डन कर लेना है। बहुत ज़्यादा हमने इसको फ्राई नहीं करना। अदरक लहसुन हमारा जो है हाफ डन हो चुका है। अब हम इसमें क्या डालेंगे, चेस्ट पीस हमारे पास चिकन है जिसको हमने छोटा छोटा कर लिया है, यानी कि इसकी हमने छोटी छोटी बोटियाँ कर ली हैं, क्योंकि ये हम जो है तंदूरी चिकन फ्लेवर जो है हम बना रहे हैं पास्ता। तो इसमें इतनी साइज़ की ही हम चिकन की बोटियाँ बनाएंगे। इसको भी अच्छी तरह हम भून लेंगे। चिकन को बहुत ही अच्छी तरह भूनते जाएंगे। इसी के साथ ही हम इसमें मसाले शामिल करेंगे, और पहले चिकन को हम थोड़ा सा भून लेते हैं। तो यहाँ पे जनाब हमने मैक्रोनी पास्ता जो है इसको भी बॉयल होने के लिए रख दिया है। इसमें मैंने 2 टेबलस्पून क्या डाला है ऑयल, ताकि चिपके ना इसमें आपस में। तो ये भी हमारी बॉयल हो रही है, और दूसरी साइड पे हमारा जो चिकन है वो बिल्कुल जो है इसका कलर चेंज हो चुका है, यानी कि बिल्कुल जल्दी जल्दी हम इसको फ्राई कर रहे हैं। इसी के साथ हम इसमें शामिल करेंगे ढेर सारे मसाले। तो मसालों में मैंने 1 टेबलस्पून ले लिया है तिक्का मसाला, 1 टीस्पून मैंने नमक लिया है, हाफ़ टी स्पून मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है, जस्ट ये कलर के लिए होती है। 1 टीस्पून मैंने धनिया दाना लिया है खुश्क, 1 चुटकी मैंने चाइनीज़ सॉल्ट लिया है यानी कि जीनोमोटो, और 1 टीस्पून मैंने लिया है भुना कुटा हुआ ज़ीरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये तमाम मसाले हम इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह हम चिकन में भून लेंगे। इसी के साथ हम क्या शामिल करेंगे, यहाँ पे चटपटा हम इसको फ्लेवर देने के लिए 1 बड़े साइज़ का नींबू जिसका हमने रस निकाल लिया है, इसको भी हम शामिल करेंगे। तो माशाल्लाह देखिए चिकन हमारा मसालों के साथ बहुत ही खूबसूरती के साथ जो है फ्राई हो चुका है। अब हमने इसमें क्या डालना है, केचप डालेंगे। अगर आपके पास सादा वाला केचप है यानी सिर्फ टमाटो केचप, तो वही डाल सकते हैं। मेरे पास चिली गार्लिक है, मैं ये डालूँगी, क्योंकि ये वैसे भी तंदूरी चिकन फ्लेवर जो है, तंदूरी चिकन पास्ता बन रहा है तो इसमें यही डलेगा। इसको अच्छी तरह हम इसमें मिक्स कर लेते हैं। तो जनाब टिक्का बोटी हमारी बिल्कुल जो है तैयार हो चुकी है। अब हम इसमें शामिल करेंगे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, जो हमने मैक्रोनी को बॉयल किया है, इसका पानी मैंने स्ट्रेन कर लिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत ही अच्छी तरह हमने इसको करना है मिक्स। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जनाब देखिए हमारा मज़ेदार सा चिकन तंदूरी पास्ता जो है बनकर तैयार हो चुका है। फाइनल लुक के साथ आपके सामने पेश करते हैं। देखिए माशाल्लाह कितना गुड लुकिंग, मज़ेदार और बड़ा ही चटपटा सा है। आपने भी ज़रूर ट्राई करना है और मुझे ज़रूर बताना है कि आपको ये तंदूरी चिकन पास्ता की रेसिपी कैसी लगी। चैनल पे नए तो जनाब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपकी तरफ से मोहब्बतें होती हैं, हमारी हौसला अफजाई होती है। हम आपके लिए बहुत ही अच्छी सी आपके बच्चों के लिए समर जो है शेक और इस तरह की रेसिपीज़ लेके आते हैं, जिनसे आप अपने बच्चों को, बड़ों को खुश कर सकते हैं। तो ज़रूर बनाइए, ज़रूर खाइए, दुआओं में याद रखिए। मिलती हूँ आपसे ऐसे ही किसी मज़ेदार सी, किसी यमी लजीज या यूनिक सी रेसिपी के साथ। तो अल्लाह हाफिज़।